नमस्ते बच्चों। लास्ट वीडियो में हमने चर्चा किया था किसके बारे में? जॉइनिंग प्रोसेस के बारे में। वो जॉइनिंग प्रोसेस में हमने 6 प्रकार का जॉइनिंग प्रोसेस दिया था। आपको याद है? आप थोड़ा देख लो। उसमें 6 प्रोसेस में फर्स्ट प्रोसेस था वेल्डिंग। और वेल्डिंग सुनने में आपको मालूम है अरे तो ईजी है। तो हर एक चीज़ तो ईजी है। जब अच्छा पढ़ाई करेगा तो हर एक चीज़ ईजी होता है। बच्चों, वेल्डिंग मीन्स इज़ अ जॉइनिंग प्रोसेस। आपको मालूम है 2 मेटल डिफरेंट पार्ट्स को, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेटल पार्ट्स को ज्वाइनिंग करने के लिए वेल्डिंग यूज़ करता है। और वेल्डिंग में भी कई प्रकार की प्रोसेस है, मैं आपको बाद में समझाएगा। लेकिन एक टेक्निकल स्टूडेंट उसको मालूम होना चाहिए बाय थियरेटिकली बाय प्रैक्टिकली वेल्डिंग क्या है। मैं आपको जो क्लास ले रहे बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप के माध्यम से, तो आप गांव में हो, आप सिटी में हो, आजू बाजू में वेल्डिंग वर्कशॉप को देखा है। उसमें आर्क वेल्डिंग चालू है, किसी में गैस वेल्डिंग चालू है। लेकिन वो सीखने के पहले हर एक विद्यार्थी को ये पता चलना चाहिए वेल्डिंग क्या है। देयर इज सम रूल्स, सेफ्टी रूल्स, देयर इज सम प्रिंसिपल, देयर इज सम पैरामीटर्स। ऐसा मजाक नहीं है। आजू बाजू वर्कशॉप है, आजू बाजू में इंडस्ट्री है। बट आजकल जो दुनिया की एडवांस जो हो गया है, द नेशन डेवलपमेंट, वर्ल्ड डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर का जो फॉर्मेशन के वेल्डिंग ने बहुत योगदान दिया। आज भी वेल्डिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। फैब्रिकेशन फील्ड में जो फैब्रिकेशन को हिम्मत लेके उसको क्वालिटी बना के आगे बढ़ने के लिए वेल्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। सो व्हाट इज वेल्डिंग? वेल्डिंग सिंपली है द फ्यूज टुगेदर बाय हीट, बाय प्रेशर। और ये ऊपर का ज्वाइन नहीं है, इट्स अ जॉइनिंग टुगेदर विथ इंटरनल स्ट्रक्चर की ज्वाइनिंग है। अब बोलते ना जो दोस्ती ऐसी बनना चाहिए, वी नेवर सेपरेट इट बाय मेंटली स्पिरिचुअली। जो ज्वाइनिंग जैसा इंटरनली एटम टू एटम ज्वाइनिंग होता है, उसके लिए टेम्परेचर चाहिए, हीट चाहिए, प्रेशर चाहिए। तो ये ज्वाइनिंग मेटालिक पार्ट्स बाय सर्टेन हीट ये फ्यूजन स्टेज में आता है। भाई प्रेशर से आपस में जुड़ जाता है। तो धीरे धीरे ठंडा होने के बाद में यू कैन सी ये दोनों मटेरियल पार्ट्स कभी विधा ही नहीं हो सकता है, सेपरेट नहीं हो सकता है। स्टूडेंट, दैट इज वेल्डिंग। So while you are doing welding, while you are learning welding, studying welding, you must know, you must follow some certain safety precaution. वो मैं आपको पहले वीडियो में दे चुका है। There is some safety precautions. Not only that one, there is some parameters. You are doing arc welding, you are doing gas welding. जो भी प्रकार का वेल्डिंग आप करता है, आपका पैरामीटर्स होना है, क्योंकि प्योरली ये मैन्युअली ऑपरेटेड है, बाय हैंड से करता है। तो उसमें यू फर्स्ट सी द करंट पोजिशन ऑफ योर ट्रांसफॉर्मर और जनरेटर, और यू सी द लेंथ ऑफ आर्क, यू सी द एंगल ऑफ होल्डिंग ऑफ द होल्डर। और इसमें कोई मैनिपुलेशन, और इसमें स्पीड। मैनिपुलेशन मतलब क्या है? आपका इसमें दिल लगा के काम करना पड़ता है। देयर इज नो फ्लक्चुएशन। You see the responsibility of the joining parts by certain degree of heat, certain pressure and certain temperature. So इधर एक प्रिंसिपल भी है। प्रिंसिपल में क्या है? विथ और विदाउट फिलर मटेरियल, विथ और विदाउट प्रेशर, ये ज्वाइनिंग होते रहता है। दैट इज डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट्स, where you want to do what types of welding. That is a selection of engineer, selection of a technician, और purely is high skilled work है। और ये जो काम करता है उसको 100% you have to follow the safety, special PPT kit यूज़ करना पड़ता है। उसमें आपका जो follow the current setting, follow the gas pressure setting, so many problems इज इन्वॉल्व इन वेल्डिंग। बट आप स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई करेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो स्टूडेंट, आप जो टेक्निकल फील्ड में हैं, यू आर डूइंग स्टडीइंग वेरी वेल अबाउट द वेल्डिंग, सो यू मस्ट नो द थियरी and practical. So we will go through the welding. The welding is the process of joining metallic parts by bringing them into intimate proximity and heating the places of contact to the state of fusion or plasticity. You're doing the plasticity by the temperature, by the heat. You're doing the fusion stage में आता है. Then the atom is going to be joining together with pressure.
So what happened here? Then you have to allow it to cool. Then it is going to be joining together. This lead to interpenetration of atom. Is allowing the atom to go together. The moving of the atom from one place to another. It's the interpenetration of atom of the metal in the weld zone, and a strong inseparable joint is formed after the metal have cooled. जब जो joining parts को ठंडा करने देखो, never separate it. एकदम joint हो चुका है. So internally or externally. So these are the things which is involved in the welding. अब welding में कई process है. मैं आपको कंटिन्यूएशन में क्लास में समझाएगा. एक आर्क वेल्डिंग है, रेसिस्टेंट वेल्डिंग है, गैस वेल्डिंग है, देन मिसलिनियस वेल्डिंग है. इस प्रकार की प्रोसेस आप यूज़ करता है वेल्डिंग में, और इसमें वो टेक्निकल सब आपको मालूम होना चाहिए. सो हियर द इम्पोर्टेंट ऑफ वेल्डिंग प्रोसेस आर मेंशन्ड बिलो. फर्स्ट ये आर्क वेल्डिंग. Arc welding is a type of welding process using an electric arc to create heat to melt and joining metal. The electrode are to create melt and joining metal. तो surface में due to the temperature और heat में fission stage में चले जाने के लिए current is passing through the electrode to the surface of the material. A power supply creates an electric arc between a consumable or non-consumable electrode and the base material using either direct current, DC or AC alternate current. ये आप transformer use करेगा. By help of transformer you are supplying the current through the electrode. By DC, by generator you can supply the current through the electrode. So ये जो system आर्क वेल्डिंग में आपको देखने मिलेगा. सो हियर यू सी वन ऑफ द टेक्नीशियन इज डूइंग द आर्क वेल्डिंग. आर्क वेल्डिंग प्रोसीजर है, हमने आपको बताया था जो एंगल फॉलो करना है पैरामीटर में फ्रॉम वर्टिकली ट्रैवल एंगल. सो हियर द रॉड और वर्टिकलिटी में आपको गिव एटलीस्ट 15 to 30 डिग्री आपको स्लोप करना पड़ेगा. देन इसमें आपका जो वेल्डिंग आप करते बैठेगा. सो हियर सी that there is a T-joining, the joining by arc welding. So there is a 45 डिग्री का बेस मेटल से आपका इलेक्ट्रोड का जो एंगल है और उसका नीचे. तो ये जो व्यक्ति जो आर्क वेल्डिंग कर रहे, देर इज क्रिएटिंग फ्यूम्स, देर होल्डिंग दैट शील्ड, और ये सर्टन डिस्टेंस. तो ये सेफ्टी प्रिकॉशन आपको पूरा इसके लिए फॉलो करना पड़ता है. नाउ द टाइप ऑफ आर्क वेल्डिंग प्रोसेस है, जो आर्क वेल्डिंग में भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोसेस है. उसमें फर्स्ट है शील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग, सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग, गैस मेटल आर्क MIG वेल्डिंग, टंगस्टन आर्क TIG वेल्डिंग, ऑटोमेटिक हाइड्रोजन वेल्डिंग, फ्लेक्स कोटेड आर्क वेल्डिंग, कार्बन आर्क वेल्डिंग, electro slag welding और stud welding. So these are the type of arc welding. So ये जो arc welding में आपको different types मिलेगा. तो इसमें कंटिन्यू वीडियो में मैं आपको समझाएगा प्रैक्टिकल बेसिस में. आपको इसको नोट करना है और इसको फाइल बना के रखना है, और इसमें प्रैक्टिकल भी आपका जो कॉलेज में जो स्कूल में जो भी वर्कशॉप है उसमें आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा. और ये हमारा वीडियो आपको दूसरा को भी शेयर करना है और इसको लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हमारी जो क्लास है वो कंटिन्यू चलते बैठेगा. ओके, थैंक यू.